क्या आप सूखी खांसी और नाक बंद से परेशान हैं? मैं लाया हूं आपके लिए टोरडेक्स सिरप। यह टोर कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके इंग्रेडिएंट की बात की जाए तो इसमें डेक्सामेथासोन, क्लोरफेनमाइन और फिलेनफ्रीन होता है। यह ड्राई कफ के लिए बहुत ही बेहतर सिरप है। इसके यूज की बात की जाए तो गले में खराश, सूखी खांसी और नाक बंद में बहुत ही बेहतर काम करता है। लेकिन इसी के साथ साथ इसके कुछ नुकसान भी हैं। जैसे इस सिरप को पीने के बाद आपको नींद और सुस्ती आ सकती है, इसीलिए इसे अपने डॉक्टर की दिशा अनुसार लेना सेफ रहता है। इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको 80 से 100 रुपए के बीच में मिल जाएगा।